Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। भारत के कुछ खास मसालों का इतिहास वो उनका विस्तार जानने के लिए सुनते है कहानी। खाने की जान। कहानी लिखी है फईयाज एहमत, चत्रांकन पार्थो सेन गुपता, प्रकाशन प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन, कहानी का वाचन असावरी दोशी। किस्म किस्म का स्वादिष्ट खाना किसे पसंद नहीं है। हमारे देश में इतने लजीज खाने पकाए जाते हैं कि नाम लेने भर से मूँ में पानी आ जाता है। कश्मीर से कन्या कुमारी तक और गुजराच से अरुणाचल प्रदेश तक हर जग आपको अलग-अलग स्वाद के पकवान मिल जाएंगे। विभिन्नक शेत्रों में बनने वाले पकवानों के पीछे एक चीज ऐसी है जो इन सब को एक धागे में बानती है, और वो है मसाले। जी हां, ये मसाले ही तो है जो खाने को लजीज बना देते हैं। खाने में अगर सही मातरा में मसाले ना हो तो खाने का मज़ा किरकिरा हो जाता है। क्या आपने कभी सोचा कि इन मसालों का भी इतिहास है। मसालों की तलाश में जाने कितने विदेशी हिंदुस्तान आए। सन 629 में चीनी सैलानी युएन सांग के सफर नामे और 1298 की मारको पोलो की रचनाओं में भारत के मसालों का जिक्र मिलता है। माना जाता है कि पहली शताबदी के आसपास जाइफल का पौधा पहली बार रोम में देखा गया। वैसे ग्रीन गोल्ड कहलाने वाला ये पौधा मूल रूप से मसालों की धरती इंडोनेशिया की पैदाईश है। अंडों के आकार के जाइफल गरम इलाकों में फलते फुलते है। अपना देश दुनिया में हल्दी का सबसे बड़ा उत्पादक है। दुनिया भर में हल्दी के कूल उत्पादन का असी प्रतिशत किवल हिंदुस्तान में पैदा होता है। जापान के ओकिनावा शहर में हल्दी की चाय बेहद लोकप्रिय है। इनके अलावा एक और महत्वपूर्ण मसाला है काली मिर्ज यानिके ब्लाक पेपर। विश्व व्यापार में काली मिर्ज का विशेश स्थान है। काली मिर्ज में कभी इतनी ताकत थी कि इसने दुनिया के इतिहास को ही बदल डाला। पश्चिम से जितनी समुद्री यात्राए हुई उनमें ज्यादा तर काली मिर्ज की तलाश के लिए हुई थी। इसे काला सोना भी कहां जाता है। इतिहासकार बताते है कि काली मिर्च की वज़े से पूर्त गाली अनवेशक वासकोडी गामा 20 मई 1498 को हिंदुस्तान पहुँचे। उसके बाद पूर्त गालीों ने यहां ना केवल कारोबार बढ़ाया बलकि अपने व्यावसाईक सामराज को दक्षिन पूर्वी एशियाई देशों तक विस्तार भी किया। तो कैसा लगा ये छोटासा टेस्टी इतिहास मसालों का। तो और इसी बहुत सारी जानकारी पाने के लिए और कहानिया सुनने के लिए बुक्स दाट स्पीक इस चैनल पर जरूर आईएगा। झाल झाल